उदयपुर शहर के डांगियों की फंचोली और बुझड़ा क्षेत्र में उदयपुर विकास प्राधिकरण यूडीए ने सरकारी भूमि पर किए गए अतिक्रमणों को हटाने के लिए बुलडोजर कार्रवाई की। यूडीए के अनुसार करीब 7 लाख वर्ग फीट सरकारी जमीन को अतिक्रमण मुक्त कराया गया, जिसकी अनुमानित कीमत लगभग 150 करोड़ रुपए बताई गई है। अधिकारियों का कहना है कि केवल हाल ही में किए गए अवैध निर्माणों को हटाया गया है। यूडीए ने आमजन से अपील की है कि सरकारी जमीन पर बने खरीद अवैध निर्माण से सावधान रहें। इस कार्रवाई को कैसे देखते हैं? अपनी राय कमेंट में बताएं।